हेलो। हेलो भाई साहब, मैं किससे बात कर रहा हूँ? मैंने किसको नंबर मिलाया है? मेरी बात किससे हो रही है? योगेश बोल रहा हूँ। योगेश जी, आपसे बात करनी थी। मेरे घर आपके घर का कनेक्शन लगा हुआ है, 3 दिन हो गए, इंटरनेट नहीं चल रहा। सर क्या मैं इसी नंबर पे बात कर सर, मैंने उसी नंबर पे कॉल मिलाया है। असल में घर पे इंटरनेट बंद है तो बच्चे बड़े परेशान हैं, क्योंकि उनकी क्लास भी कंप्यूटर पे होती है। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। ठीक है सर, मैं क्या आपका शुभ नाम जान सकता हूँ? शुभ नाम मेरा रमेश है, प्यार से बबलू कहते हैं। आप चेक करेंगे तो रमेश लिखा होगा। आज शाम तक लाइनमैन को भेज के ये ठीक करा दीजिए। ठीक है सर, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। मुझे अब 2 मिनट में आपका नाम 2 मिनट का समय लीजिए, मैं तो होल्ड करने को तैयार हूँ 2 घंटे भी, लेकिन मेरे भाई ये करा दीजिए। जी जी सर, बिल्कुल हमारी कोशिश है कि आपका जल्दी से सबसे पहले ऐसे कस्टमर मिले सर, जिससे मैं इस तरह से कंप्लेंट नोट कर रहा हूँ। तो जरूर सर, मेरी कोशिश रहेगी बहुत जल्दी आपका इंटरनेट चलवा दें।